तो हेलो गाइज, आज मैं करने वाला Q1 की ओर से आने वाला एक ट्विटर का अनबॉक्सिंग जो कि न्यू मॉडल का रहने वाला है, जिसका मॉडल नंबर है D450SN। इसका पैकिंग देखिए। पहले ये ऐसे बॉक्स में आता है। इसका नॉर्मल इम्पीडेंस है 8 ओम, पावर कैपेसिटी 60 वाट, सेंसिटिविटी है 1060 dB प्लस 2 dB, फ्रीक्वेंसी रेंज 1500 से 20 किलो हर्ट्ज तक है। डायफ्राम मेटल टाइटेनियम वॉइस कॉइल 1.7 इंच। और आप देख लीजिएगा, पॉज करके देखिए। अब मैं करने वाला हूँ इसका अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने इस अनबॉक्सिंग को फास्ट कर दिया है। देखिए, अनबॉक्सिंग करने के बाद ही हमें ऐसा पता लगता है कि ये कितनी अच्छी पैकिंग में आता है। देखिए, ट्विटर का कलर भी मुझे बहुत अच्छा लगा, जो कि इन्होंने रेड में रखा है। अब देख सकते हो ऐसा पीछे भी अगेन Q1 का मेंशन है। प्रो म्यूजिक कुछ ऐसा लिखा है इसमें, जो कि बहुत अच्छा बना है Q1 न्यू मॉडल का ट्विटर। तो अभी इसको साइड में रख के इसका नेटवर्क प्लेट डाल लाते हैं। ये देखिए, मैं गाइस HRD के नेटवर्क प्लेट से इसका टेस्टिंग करने वाला हूँ, जो कि HRD नेटवर्क प्लेट बहुत अच्छा रहने वाला है। आप देख ही सकते हो इसका फिनिशिंग, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का नेटवर्क प्लेट है। आप इसको ज़रूर ले सकते हैं। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है इस नेटवर्क प्लेट के साथ। इस ट्विटर का बहुत अच्छा क्वालिटी का नेटवर्क प्लेट है, आप ज़रूर लें और चेक कीजिए इसका क्वालिटी। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए मैंने इस वीडियो को बहुत फास्ट कर दिया है। अब देखिए, मैं इसका कनेक्शन करने वाला हूँ, जो कि सबसे पहले मैं ये सब वायर छील लेता हूँ। हाँ, कनेक्शन देखिए, फिर उसके बाद हम टेस्टिंग करेंगे इसका। जो आप ज़रूर देख लीजिए किधर ट्विटर का है और किधर एम्पलीफायर का, ये देखना बहुत ही ज़रूरी है। मैं ट्विटर का कनेक्शन करने वाला हूँ, ठीक है। ट्विटर के साइड मुझे लगता है आउट या HF ऐसा लिखा रहेगा। मैं तो पहले वीडियो बना था फिर वॉइस दिया, इसलिए मैं अभी देख कर आपको बता नहीं सकता, लेकिन मैंने तब कनेक्शन सही किया था। मैंने वीडियो को क्रॉप कर दिया है, आप डायरेक्ट टेस्टिंग सुनिए।